हेलो, नमस्ते। आप सभी का स्वागत है फिर से आज मेरे चैनल पर। एंड आज हमारा टॉपिक है होम्योपैथी एंड चिल्ड्रन सीरीज में पार्ट 1, जिसमें हम बात करेंगे अब सब डिजीजेस के बारे में। लास्ट टाइम हमने बात की थी फीवर के बारे में और फीवर से एसोसिएटेड कौन कौन सी कंडीशंस है जिसके वजह से बच्चों को फीवर होता है। और आज हम बात करेंगे कोल्ड एंड कॉफ। दी कोल्ड एंड कॉफ जो आज आप सभी जानते हैं और हम भी इससे बहुत वाकिफ हैं। बारिश का सीजन चल रहा है तो बच्चे हमारे पास इसी कंप्लेंट्स के साथ आते हैं, कोल्ड एंड कॉफ के कंप्लेंट्स के साथ। तो चलिए, आप में से कुछ जो जन मुझे नहीं जानते हैं उनको मैं अपना इंट्रोडक्शन दे दूं। आई एम डॉक्टर सुनैना अग्रवाल। आई हैव डन BHMS फ्रॉम मुंबई यूनिवर्सिटी। मैं एक लेक्चरर रह चुकी हूँ मोतीवाला कॉलेज और धन्वंतरी कॉलेज नासिक में। I am a regular blog writer. I am also associated with Sunanda Keli Vidyalaya of Specially Abled Children in Nasik. I am associated member of HERI जो कि एक होम्योपैथिक रिसर्च इंस्टीट्यूट है बॉम्बे में। I have also been associated with मित्र उपक्रम जो कि हम आनापान मेडिटेशन सिखाते हैं बच्चों को स्कूल्स में। दिस इज माई वेबसाइट www.drsunaina.com। आप इस वेबसाइट पर जाकर मेरे बारे में, होम्योपैथी के बारे में ब्लॉग्स पढ़ सकते हैं और काफ़ी चीज़ें आप जान सकते हैं। तो आइए चलते हैं। आज का हमारा जो टॉपिक है मैंने उसे डिवाइड किया है। हमारा कंटेंट होगा कॉजेज क्या है। आप एनाटॉमी के बारे में थोड़ा सा जानते हैं कि रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट कैसा होता है, व्हाट इज अपर URTI, व्हाट इज LRTI, टॉन्सिल्स का क्या रोल है, हम डॉक्टर के पास कब जाना चाहिए, हमारे मिथ्स एंड फैक्ट्स होम्योपैथिक केसेस के बारे में, कुछ घरेलू नुस्खे, कुछ घरेलू दवाइयाँ और होम्योपैथी का क्या रोल है, कैसे इम्यूनिटी बूस्टर्स हमें हेल्प करते हैं। तो चलिए जानते हैं व्हाट आर द कॉजेज ऑफ कॉमन कोल्ड। जनरली आप हम सभी जानते हैं कि एलर्जी का कंटेंट आजकल बहुत ज़्यादा देखने मिलता है। चाहे वो छोटे हों या बड़े हों, सभी को एलर्जी होती है डस्ट से, पोलन ग्रेन से, स्ट्रॉन्ग फ्यूम परफ्यूम से। और आप दूसरा कारण देखते हैं फॉरेन बॉडीज, जैसे कि खाते पीते समय कुछ डाल दिया। यहाँ तक कि एक छोटी बच्ची आई थी मेरे पास जिसने सिक्का सिक्का निगल लिया था। जो कि हम कॉइन 10 पैसे का तो नहीं आता है अब, जैसे कि 8 आने का सिक्का, दैट इज 50 पैसा क्या या 1 रुपए का कॉइन है, ये निगल लेते हैं बच्चे। तो उसके वजह से ये बच्चे आ सकते हैं आपके पास। देन उनके पास हो सकते हैं इरिटेंट गैसेस, हो सकते हैं जैसे कि धुआं निकलता है फ्यूम्स गाड़ियों में से, टोबैको का धुआं है, एंड सो सम काइंड ऑफ इरिटेंट केमिकल्स की वजह से। थर्मल स्टिमुलेशन यानी कि जो वेदर चेंजेस होते हैं, जैसे कि आप कॉमनली हम सुनते हैं कि चेंज ऑफ वेदर हो गया तो इनहेलेशन ऑफ कोल्ड एयर हो सकता है। तो ये कुछ बच्चे जो अस्थमेटिक टेंडेंसी जिनकी होती है, दे गेट एग्रीवेटेड यानी कि उन्हें तकलीफ बढ़ जाती है एंड दे कम टू अस विद दिस कंप्लेंट्स। छाती में कफ जमा हो गया है, समथिंग ऑफ दैट सॉर्ट। तो एक और कारण काफी साइकोजेनिक कॉफ कहते हैं, जिसे हम कभी कभी कहते हैं ऑब्सेशनल न्यूरोसिस होता है या फिर कोऑर्डिनेटेड टिक्स हो जाती है। एक जनरल आदत होती आती है बार बार खांसने की, और विच इज नॉट हैविंग एनी स्पेसिफिक कारण नहीं होता है, बट दिस इज अ कंडीशन विच यू डायग्नोज आफ्टर रूलिंग आउट ऑल द कंडीशंस। एंड समटाइम्स यू सी देयर इज अ रिफ्लक्स विच इज देयर, जो कि इरिटेशन होता है हमारे वेगस एक नर्व को, जैसे कि कहीं आंख ना कान में कुछ वैक्स अटक गया हो, कान में इन्फेक्शन हो जाता है, या फिर जैसे हमें डिस्टेंशन हो जाता है स्टमक की, या फिर कोई लीवर में, या फिर डायफ्राम के नीचे कोई सूजन आ गई है। दिस आर सम रेयर कॉजेज जहाँ पे आपको कॉफ की तरह प्रेजेंटेशन आ सकता है। ना हम चलते हैं हमारा एनाटॉमी ऑफ द रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट मतलब क्या। जैसे आप देख सकते हैं ये डायग्राम है जो दिखा रहा है कि किस तरह से हमारी बॉडी का ये जो अंग है, जैसे हम लोग बोलते हैं रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट, उसमें आप पहले देखेंगे कि ये है, देखिए आप देख सकते हैं कि ये है थ्रोट।
जैसे कि हम लोग ENT, ईयर नोज थ्रोट एक आप जानते हैं, तो जहाँ क्यों हम बोलते हैं, क्योंकि ये तीनों चीज एक दूसरे से जुड़ी हुई होती हैं। तो ये जो एरिया होती है जिसको हम लोग बोलते हैं, एक है ये ईयर, दिस इज एज कॉल्ड एज नोज, एंड नाउ दिस एरिया इज कॉल्ड एज अ थ्रोट। नाउ व्हेन यू कम अबाउट इन दिस कंडीशन, तो यहाँ पे कॉमन पैसेज है जहाँ पर ये तीनों चीजें एक दूसरे से मिलती हैं। तो जैसे ईयर में हम, इसलिए हम काफी बार देखते हैं, या बच्चे भी कहते हैं कि बाबा गले में खराश है और कान भी दुख रहा है, या कान में आवाज आ रही है, या फिर प्रेशर चेंजेस फील करते हैं आप। एंड इसी तरह से हम काफी बार देखते हैं कि जैसे बच्चे बोलते हैं कि गला दर्द हो रहा है, दुख रहा है, तो साथ साथ में कान में भी इन्फेक्शन हो जाता है। सिमिलरली यू विल सी टॉन्सिलाइटिस आजकल बहुत कॉमन है। इनफैक्ट काफी सालों से हम टॉन्सिल्स के साथ होता है, वैसे ही यहाँ पे होता है लैरिक्स। दूसरा हम कहते हैं जो कॉमनली हम बोलते हैं, जो सर्दी खांसी जिसको अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हम कहते हैं, उसमें आता है फेरेंजाइटिस, टॉन्सिलाइटिस, लैरेंजाइटिस एंड मेनी अ टाइम साइनोसाइटिस। मतलब आइटिस का मीनिंग होता है इन्फ्लेमेशन। इन सब चीजों को हम देखेंगे तो हम इसको अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन कहते हैं। अब अपर के बाद हम आते हैं लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट, दैट इज LRTI। LRTI का बहुत कॉमन अगर आप अर्थ समझेंगे, तो जैसे जब सर्दी है, खांसी है, जो वायरस का इन्फेक्शन होता है, मोस्टली वायरल इन्फेक्शन होते हैं, व्हेन दिस ट्रेवल फ्रॉम नोज एंड थ्रोट, जब वो आता है नीचे ट्रेवल कर कर, तो हम उसको कहते हैं लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन। जैसे कि जब वो ब्रोंक्योल्स में जाता है तो इट इज कॉल्ड एज ब्रोंकाइटिस, ब्रोंकियोलाइटिस सॉरी। और फिर और जब वो नीचे गया तब हम ब्रोंकस की तरफ जा रहा है, देन इट इज कॉल्ड ब्रोंकाइटिस। और उसके आगे जहां आप देख रहे हैं निमोनिया, मतलब वो एल्वियोलाई, जहाँ की हम बोलते हैं ना कि हमारे फेफड़े तक वो पूरा फैल चुका है। एंड दीज आर ऑल थिंग्स हम जब देखते हैं वो है कॉम्प्लिकेशंस में, दैट इज कॉल्ड एज LRTI। जहाँ हम कॉमनली बच्चे बोलते हैं कि छाती में एकदम कफ जमा हो गया है, निमोनिया हो गया है। तो ये सब कोल्ड एंड कॉफ के साथ ही प्रेजेंटेशन करेंगे, तो इस तरह से हम देखते हैं LRTI होता है। This is tonsillitis, then laryngitis, then we said about bronchiolitis, जब वो ब्रोंकस की तरफ गए, bronchitis we have said, and pneumonia. तो अब हम जानते हैं कि रोल क्या है टॉन्सिल्स का, टॉन्सिल्स क्या प्ले करते हैं रोल, और क्यों टॉन्सिलाइटिस कॉमनली हमें बच्चों में देखने मिलता है। तो जैसे हम सभी जानते हैं टॉन्सिल्स को हम कहते हैं गार्ड। जब हम गार्ड की बात करते हैं तो गार्ड क्या होता है, मतलब एक वॉचमैन। वॉचमैन कहाँ का? वॉचमैन हमारे इन्फेक्शन को नीचे नहीं जाने देता। टॉन्सिल्स आर नथिंग बट द लिम्फेटिक ग्लैंड्स। लिम्फेटिक ग्लैंड्स का काम होता है बॉडी की वो एरिया या वो सिस्टम जो हमारी इम्यूनिटी के साथ है, वो हमारा फर्स्ट हैंड होता है। जैसे कि हम बोलते हैं कि हमारी बॉडी में इन्फेक्शन नीचे ना जाए, जैसे अभी मैंने कह चुकी हूँ कि अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट और लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट, लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में वो ना जाए, वो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट तक ही रह जाए, आपके गले तक ही इन्फेक्शन रह जाए, इसका बहुत इंपॉर्टेंट काम करता है टॉन्सिल्स। तो जब हम नॉर्मल टॉन्सिल्स आप देख सकते हैं, ये है नॉर्मल टॉन्सिल्स जहाँ आपको रेडनेस कुछ नहीं दिखाई दे रहा, और उसी के राइट साइड में आप देखेंगे ये है स्वोलन टॉन्सिल्स। यहाँ पे आपको इन्फेक्शन दिखेगा, रेडनेस होगा, जहाँ बच्चे आप मोस्ट ऑफ द टाइम या आप खुद सफ़र किए होंगे या फिर अपने बच्चों को देखा होगा, रेडनेस हो जाती है, स्वेलिंग आती है, खाने पीने में तकलीफ होती है। तो ये सारी कंडीशंस को हम टॉन्सिलाइटिस कहते हैं, और टॉन्सिल्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। और हम क्यों टॉन्सिलाइटिस को इम्पोर्टेंस देते हैं और क्यों हमें टॉन्सिल्स नहीं निकालना चाहिए, ये इसी के लिए इम्पोर्टेंट है कि ये इट इज़ अ वॉचमैन। और वॉचमैन को अगर आपने निकाल दिया तो फट से इन्फेक्शन आपके नीचे चले जाते हैं, दैट इज लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में बहुत जल्दी स्प्रेड हो जाते हैं। तो हम काफ़ी हद तक अवॉइड करते हैं कि हम टॉन्सिल्स का ऑपरेशन ना किया जाए, until and unless it is unavoidable.
तो आइए जानते हैं कुछ कॉमन कारण या कॉमन सिम्टम्स, जो नॉर्मल सिम्टम्स हम देखते हैं कोल्ड एंड कॉफ के, जैसे कि कंजस्टेड है या रनी नोज हो जाता है। नेजल डिस्चार्ज जो हम देखते हैं कि दैट इज अ क्लियर इन सम फर्स्ट कंडीशन में, बट माइट गेट्स, फिर बाद में जब इन्फेक्टेड बढ़ जाता है, जैसे कि हम पहले कह चुकी हूँ मैं कि वायरल इन्फेक्शन अगर होता है तो यू गेट अ सिंपल नेजल डिस्चार्ज होगा, सिर्फ वाटर डिस्चार्ज होगा, और लेकिन बाद में जब उसके साथ बैक्टीरिया का भी इन्फेक्शन हो जाता है तो वो थिक हो जाता है, येलोइश ग्रीनिश हो जाता है। उसके साथ साथ आप देखेंगे फीवर होती है, सर्दी है, खांसी है, छींके आना, बच्चों को भूख ही नहीं लगती है, चिड़चिड़ापन आ जाता है, रात भर सोते नहीं हैं नोज ब्लॉक की वजह से। और इसी तरह से मान लो बहुत छोटे बच्चे हैं तो आप देखेंगे कि वो दूध नहीं पीते हैं माँ का। तो हम यही देखते हैं कि दिस आर द नॉर्मल सिम्टम्स। और ज़्यादा करके आप ये भी देखेंगे कि अगर 1 साल से छोटे बच्चे हैं जिसको हम इन्फेंट्स कहते हैं, तो ये बच्चों के लिए इस दुनिया का पहला साल है, तो दे आर एक्सपोज टू फर्स्ट टाइम सर्दी, गर्मी, बारिश, इन सब चीज़ों से वो जब एक्सपोज होते हैं तो काफ़ी पेरेंट्स आते हैं हमारे पास, काफ़ी पेशेंट्स आते हैं हमारे पास ये कहते हुए कि अरे हर 15 दिन में इसको सर्दी हो जाती है, जैसे ही मौसम बदली हो गया इसे फिर सर्दी खांसी शुरू हो जाती है, एंड देन रिपीटेडली हमें डॉक्टर के पास जाना पड़ता है। सो दिस इज समथिंग हम देखते हैं कि बच्चों की इम्यूनिटी डेवलप होती है इन द फर्स्ट, ऑलमोस्ट आई शुड से फर्स्ट 1 to 2 years में। सो यू शुड नॉट बी पैनिकिंग, आप घबराएं नहीं, दिस इज अ नॉर्मल थिंग। सो हम कब जाएंगे, जैसे मैंने आपको अभी कहा कि हम कब जाएं डॉक्टर के पास, कब हमें चिंता करनी चाहिए, कि सबसे पहले कि हम देखें कि बच्चा बिल्कुल ही दूध, माँ का दूध नहीं ले रहा है, पानी नहीं पी रहा है, कुछ खा ही नहीं रहा है, इज नॉट एबल टू ईट और ड्रिंक एनीथिंग, खांसी इतनी ज़्यादा हो गई है कि वो कंटिन्यूस वॉमिटिंग कर रहा है, एंड ऑल्सो देर इज अ चेंजेस इन द स्किन कलर। इसका मतलब ये होता है कि अगर यहाँ गले में बच्चे को तकलीफ हो गई है तो बच्चा जो है वो चोक हो रहा है, उसका गला चोक हो रहा है। जैसे मैंने आपको कहा था फॉरेन बॉडी, अगर किसी गले की जैसे कि श्वास नलिका में अगर आपकी, जिसको हम लोग बोलते हैं ट्रेकिया, उसमें चली गई तो स्किन चेंजेस, मतलब बिकॉज ऑफ श्वास नहीं ले पा रहे हैं बच्चे तो स्किन की कलर चेंज हो जाती है, नीले पड़ गए बच्चे। सो दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। और अगर आप देखेंगे कि बच्चे खांसी में ब्लड निकल रहा है, या उन्हें श्वास लेने में तकलीफ हो रही है, ब्रेथलेस हो गए हैं, ब्लू हो गया है उनका लिप्स या चेहरा, और अनयूजुअली कुछ ज़्यादा ही बच्चे एकदम डल हो गए हैं, ड्राउजी हो गए, एनर्जी एकदम लो है, पूरा टाइम सो रहे हैं, these are the conditions when you should immediately go to the doctor. एंड द सम कॉम्प्लिकेशंस जिसके बारे में हमें अलर्ट होना चाहिए हम पेरेंट्स ने, कि वो जैसे मैं पहले भी बता चुकी थी आपको, ईयर इन्फेक्शन, साइनोसाइटिस है, अस्थमा, यानी कि आप जो जानते होंगे, तो यू विल सी दैट इट इज अस्थमा एग्रेवेशन होता है, दैट इज अ टेंडेंसी, और निमोनिया, ब्रोंकाइटिस, तो जहाँ कंटिन्यूस बच्चा खांस रहा है और उसे बिल्कुल रिलीफ नहीं है। So these are very important things we have to see into it. तो आती हूँ मैं, देर इज समटाइम्स देर इज नो वैक्सीनेशन। तो जैसे मैंने कहा था कि मोस्टली ये सारा कंडीशंस होता है वायरल कंडीशंस है, हमने जैसे कॉजेज में देखा था। So there is no vaccine for the common cold. The best defense against the common cold is a common sense. We should use the precautions and the frequent hand washing, जो हमें मदद कर सकती है हम बच्चों को प्रिवेंट करने के लिए। बट इन फैक्ट इफ देर आर वैक्सीन विच हेल्प्स इट, बट देर इज नथिंग, हम ऐसा नहीं कह सकते कि वी आर दीज थिंग्स आर गोइंग टू हैव इन अ लॉन्ग रन, हमें अगर सीखना है तो वी हैव टू यूज ऑल दिस थिंग्स। तो आप क्या करेंगे, ऐसा क्या करेंगे आप कि हम इन चीज़ों को प्रिवेंट कर सकें और बच्चों को ना हो। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि हमें जो भी बच्चे, ज़्यादा करके हम देखते हैं कि ये वायरल इन्फेक्शन होता है, और इनको अवॉइड करने का बेस्ट तरीका है क्लिनिनेस, हाइजीन। तो व्हेन यू आर बच्चे जब छोटे हैं तो उनके खिलौने हैं, उनके पैसिफायर्स है, जो टीथ पैसिफायर्स होते हैं, आप उनको फ्रिक्वेंटली जो सर्फेसेस है, जैसे कि फर्शी है, टेबल है, जहाँ आप उनको खाना खिलाते हैं बच्चों को, जो उनके बर्तन हैं, इन सबको फ्रिक्वेंट मतलब बार बार उसे साफ रखें, स्वच्छ रखें,
दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि हम जिनसे बच्चे मिलते हैं, जो बच्चों के साथ रहते हैं या फिर उनके साथ रहने वाले जो दूसरे बच्चे हैं, इनसे भी उनको बहुत जल्दी कोल्ड कॉफ पकड़ता है। तो इन सारी चीज़ों को हमें मैक्सिमम साफ सुथरा रखें, हाइजीनिक रखें। तो आगे चलते हैं, कुछ जानते हैं हम बच्चों के जो केस स्टडीज जो बच्चे हमने होम्योपैथी में देखा है। जैसे मेरे पास एक 6 महीने की ओल्ड बच्ची आई थी, जो आई थी कोल्ड वाटर नेजल डिस्चार्ज था, उसको अराउंड 100 फीवर था, और चाइल्ड कंटिन्यूसली उसकी मदर बोलती ऐसा लग रहा है जैसे छाती भरी हुई है कफ से, एकदम रैटलिंग खरखराट आवाज आ रही है। उसका हमने टंग देखा तो इट वॉज वाइट कोटेड, कंटिन्यूसली पी थी, और जब उठती थी तो बहुत चिड़चिड़ापन था बच्चे में। तो उसे हमने होम्योपैथिक दवाई दी एंटीम्यूटाट 200, जिससे बच्चे को इजीली वॉमिट कर सके, पूरा छाती में से कफ निकल गया, और फिर वो शांति से सो तो रही थी, बट चिड़चिड़ापन जो था वो काफी कम हो गया। दूसरी बच्ची हमने देखी, एक 4 साल की बच्ची, जो कि आई थी हमारे पास थ्रोट कंप्लेंट्स के बारे में। जैसे आप देखते हैं बच्चे मानते नहीं हैं, कोल्ड ड्रिंक पी लेते हैं, और इस तरह से आप देखेंगे कि खाने पीने में उसे तकलीफ हो रही थी, फीवर था 101, समटाइम्स ठंडी लग रही है, समटाइम्स गर्मी लग रही है, और जब गला देखा जो हम, तो एकदम रेड, बस पॉकेट्स हो गए थे राइट साइड पर, और इवन यहाँ के जो सर्वाइकल ग्लैंड्स थे वो भी स्वोलन थे। तो हमने उनको मर्क IF दिया 203 pills 4 times a day। तीसरा केस हमने देखा है, एक बच्चे आई थी जो कि सीवियर नॉशिया वॉमिटिंग की तकलीफ दे रही थी। वॉमिटिंग एकदम हो रहा था, वाइट क्लैरी म्यूकस और खूब लार्ज अमाउंट में, और नोज ब्लॉक की तकलीफ हो रही थी, चिड़चिड़ी बच्ची थी। तो इस बच्ची को हमने इपिकैट दिया 200 फुल्स में। एक और बच्ची का केस हम देखते हैं जिसको टॉन्सिलाइटिस की बहुत तकलीफ थी, उससे तकलीफ हो रही थी कि बात करने में और ब्रीदिंग में डिफिकल्टी हो रही थी, कॉन्स्टेंटली वॉमिटिंग की फीलिंग आ रही थी, और ड्रूल्स ऑन, मतलब जैसे खाने पीने में तकलीफ हो रही थी, और बहुत फटीग और बहुत थकी हुई थी। तो उसको बार बार ऐसा लग रहा था कि थ्रोट में तकलीफ हो रही है, चेस्ट पेन हो रहा था, ड्रिबलिंग एंड इवन कॉफिंग ब्लड और वीजिंग। उसका इम्यून सिस्टम बहुत डाउन था, और इट वाज नॉट फुल्ली इम्यूनाइज्ड। तो इस तरह से बच्चे बच्चे इस तरह की कंप्लेंट्स लेके आ रहे थे, जिनका रेक्टल टेम्परेचर था 104 डिग्री। तो इन सब बच्चों को डू नॉट गिव फीवर मेडिसिन टू द इन्फेंट्स, यू हैव टू टेक इनटू कंसिडरेशन। तुरंत आप पहले डॉक्टर की सलाह लें, उसके बाद ही आप देखें। जैसे कि अगर फीवर है, 104 फीवर है और कोई इम्प्रूवमेंट नहीं लग रहा है, तो इन बच्चों को पहले डॉक्टर के पास लेकर जाएं, उनकी स्टडी करें, उसके बाद ही आप इनको सेटल होते हैं। तो इन बच्चों को भी हम बहुत अच्छे से होम्योपैथिक ट्रीटमेंट से सेटल करते हैं। कुछ क्वेश्चंस है जो मिथ्स एंड फॉर्मल्स आप देखते हैं क्वेश्चन आंसर के सेक्शन में, कि हम फ्रिक्वेंटली बच्चे पूछते हैं, माएँ पूछती हैं बच्चों के बारे में हमको, कि क्या हमें बच्चों को जब फीवर है, कोल्ड कॉफ है, वी शुड फीड देम। यस, यू शुड फीड देम, पर उनको खाना ऐसा दें कि वो इजीली निकल सके। उनको जैसे बड़े बच्चे हैं तो आप उनको रोटी सब्जी ना देकर उनको दाल चावल दे, दलिया दें, इस तरह से जो थोड़ा लिक्विड कंसिस्टेंसी में थे, ताकि वो इजीली पी सके। दूसरा आपको इम्पोर्टेंट है इन सब में, आप उनको हाइड्रेट करें, पानी ज़्यादा दें, इलेक्ट्रल दें उनको पीने के लिए, ORS दें उनको, ताकि उनसे बॉडी में जब बाहर काफ़ी बार देखते हैं कोल्ड एंड कॉफ के साथ फीवर होता है। फीवर के केस जैसे हमने लास्ट टाइम भी डिस्कस किया था, द हाइड्रेशन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। यू शुड डेफिनेटली फीड योर चाइल्ड। नाउ रबिंग विक्स ऑन द चेस्ट रिलीव्स द कोल्ड। ऐसा माना जाता है कि विक्स रब करने से वो अच्छा लगता है, बट ऑन द कॉन्ट्ररी इट इज ऑन द बोथ द साइड। अगर कोई बच्चे जिनको तकलीफ हो जाती है स्ट्रॉन्ग परफ्यूम्स एंड विक्स से, तो आई that's entirely depending upon your child's convenience. If it is a discomfort to him, you should not use it. कैन एंटीबायोटिक्स क्योर द कोल्ड? ये एक बहुत आम क्वेश्चन है एंड फ्रिक्वेंटली पूछा गया प्रश्न है, और तुरंत ही हम सब देखते हैं कि एंटीबायोटिक्स दे दिया गया है बच्चों को। बट मेरी प्रैक्टिस में मैंने देखा है
कि जैसे हम पहले भी कह चुके हैं कि द कॉज क्या है, जब तक आप कॉज नहीं समझेंगे आप उसका ट्रीटमेंट कैसे करेंगे। अगर वायरल कॉज है तो उसमें एंटीबायोटिक्स का अब्सोल्युटली कोई रोल नहीं होता है। वायरल कंडीशंस में बच्चों को एंटीबायोटिक देने से कोई फायदा होता नहीं है। सो यू हैव टू डिसाइड व्हेन एन एंटीबायोटिक शुड बी गिवन, सो दैट आप उसके कॉम्प्लिकेशंस से भी बच सकते हैं। शुड बी टेकिंग अ मल्टीविटामिन एंड सप्लीमेंट्स प्रिवेंट अ फ्लू। तो ये भी एक बहुत इम्पोर्टेंट है बच्चों को, अरे ये आयरन कम है, हीमोग्लोबिन कम है, बच्चों का ये कम है वो कम है, तो हमें ये सब चीज़ें मल्टीविटामिन देते रहना चाहिए, कैल्शियम देते रहना चाहिए, तो इससे फ्लू प्रिवेंट होता है। पार्टली येस एंड पार्टली नो आई शुड से, क्योंकि अगर मल्टीविटामिन से डेफिनेटली आप इम्यूनिटी बूस्ट कर सकती हैं, जिसके वजह से बच्चों को इम्यूनिटी अगर अच्छी रही तो फ्लू नहीं होगा। बट इट इज़ वेरी ऑन द सेम हैंड इट इज़ ऑल्सो ट्रू कि आप अगर ये सोच रहे हैं कि हम कंटिन्यूस विटामिन देते रहे सप्लीमेंट्स में तो फ्लू नहीं होगा, ऐसा ही नहीं होता है। द फ्लू वैक्सीन प्रिवेंट्स ऑल द फ्लू। नाउ ये फ्लू वैक्सीन जैसे हम कहेंगे, फ्लू मतलब हमने कहा ना ऐसे ऑलरेडी इट्स एन वायरल, तो वायरसेस बहुत तरह तरह के आते हैं, जैसे हम आज ही देख रहे हैं कि हम वायरसेस के वजह से कोविड इज ऑल्सो अ वायरस। नाउ व्हेन वी से दैट वायरसेस आर ऑलवेज म्यूटेटिंग, यू सी दैट, तो एक फ्लू वैक्सीन देने से आपके सारे फ्लू या सारे वायरसेस को आप इम्यून होते हैं, ऐसा नहीं होता है। सो इन सम केसेस दे आर हेल्पफुल, इन सम दे आर नॉट। शुड वी सेंड द चाइल्ड टू स्कूल? दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जो आपको पेरेंट्स को, स्कूल टीचर्स ने भी कहा है कि अगर आपके बच्चे को सर्दी खांसी बुखार है तो कृपया आप उनको स्कूल में ना भेजें। सो दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अगर बच्चे को फीवर है, सर्दी खांसी है, तो आप बच्चों को 3 से 4 दिन तक घर पे ही रखें, ताकि, क्योंकि ये इन्फेक्शन इसलिए हो जाता है कि उनके साथ बैठने वाले दूसरे बच्चों को भी ये बहुत आसानी से स्प्रेड होता है। सो इट इज़ इम्पॉर्टेंट दैट वी एज अ पेरेंट, वी एज अ केयर टेकर ये ध्यान रखें कि हम उन दिनों जब सर्दी खांसी है बच्चों को तो हम उन्हें स्कूल ना भेजें। कैन वी गिव फ्रूट्स ड्यूरिंग द कोल्ड? नाउ दिस इज ऑल्सो इम्पोर्टेंट थिंग, जो सीजनल फ्रूट्स है, कभी कभी जैसे स्वीट लाइम है, ऑरेंज है, ये सारे फ्रूट्स उन्हें तकलीफ दे सकते हैं, पर ये सब डिपेंड करता है आपके बच्चे की तासीर पे, या मैं कहूँगी कॉन्स्टिट्यूशन पे। नॉट ऑल फ्रूट कैन नॉट बी गिवन, यू कैन गिव पपाया, यू कैन गिव एप्पल टू देम। आप उसको मैश कर सकते हैं, एप्पल को बॉईल करके मैश करके उसकी कंसिस्टेंसी चेंज करके उसमें वो दे सकते हैं, चीकू दे सकते हैं। So these are some fruits which is compulsory, all the fruit should not be given, but yes some fruits जो आपके बच्चों को सूट करते हैं आप दे सकते हैं। Should we feed baby milk in the cold? यस, द मिल्क जो होता है इसके बारे में काफ़ी अब हमारे यहाँ मिथ होता है कि बच्चों को दूध देने से कफ होता है, एंड सो हमें बच्चों को सर्दी खांसी में दूध नहीं देना चाहिए। तो आई विल नॉट से दिस। यस, दूध एक ऐसा है जो बच्चों को, हमारे यहाँ, या हम ये कहेंगे इंडियन, हमारे इंडियन कॉन्टिनेंट में, इंडिया में हम बच्चों को दूध के साथ बहुत एसोसिएट करते हैं, और अगर ऐसा भी होता है बच्चे कुछ भी नहीं खा रहे तो कम से कम दूध तो दे दीजिए। सो मिल्क गिव्स द हाइड्रेशन टू द चाइल्ड, सो इट इज़ नॉट कंपल, ऐसा नहीं होगा कि आपको बच्चों को दूध नहीं देना है। हाँ, आप चाहें तो दूध में हल्दी डाल कर दें, दिस इज ऑल्सो गुड। यू कैन गिव दिस दूध थोड़ा सा ल्यूकवार्म करके आप बच्चों को दे सकते हैं। कैन वी गिव ओवर द काउंटर ड्रग्स फॉर कोल्ड? ओवर द काउंटर का मीनिंग होता है कि बाहर से खरीद के हम अपने मन से बच्चों को दवाई दें, तो आई वुड डेफिनेटली से नो टू दिस। आप अपने मन से बाहर से दवाइयाँ देकर बिल्कुल भी प्रिस्क्राइब ना करें बिना किसी डॉक्टर की सलाह लिए। स्टीम इनहेलेशन इज बेनिफिशियल इन कोल्ड एंड कॉफ? यस, इट इज़ वेरी मच, क्योंकि जब कोल्ड एंड कॉफ में आप स्टीम देते हैं बच्चों को तो उनको नेजल पैसेजेस जो होते हैं वो काफ़ी अच्छे तक क्लियर हो जाते हैं, तो उन्हें उस सांस लेने में आसानी हो जाती है, नोज ब्लॉकेज खुल जाते हैं और वो आसानी से ब्रीथ कर पाएंगे, सो पाएंगे, और चिड़चिड़ापन भी कम हो जाता है। सो यू शुड डेफिनेटली गिव इट। इसमें मैं एडवाइस करूंगी एज अ होम्योपैथिक डॉक्टर, आप कुछ भी ना डालें, सिर्फ प्लेन वाटर्स के साथ ही इनहेलेशन दें। यस, एंड वन मोर थिंग, बहुत छोटे बच्चे हैं जो इनहेलेशन नहीं कर सकते, तो
आई वुड रिक्वेस्ट यू कि आप उनसे ज़बरदस्ती ना करें। उसका अदर ऑल्टरनेटिव हम छाती कपड़ा आप तवे पर गर्म कर सकते हैं या प्रेस लीजिए, उस पर कपड़ा गर्म करके भी आप बच्चे को छाती पर इस तरह से सेक दे सकते हैं। कुछ होम रेमेडीज के बारे में भी बताना चाहूँगी यहाँ पर, कि जैसे कि हम कहेंगे कि तुलसी है, तुलसी या बेसिल लीव्स जिसको हम हमारे काफ़ी बार यूज़ करते हैं, जिंजर यानी अदरक है, दालचीनी, लौंग, इस तरह से आप पानी में डालिए, उसे उबालिए और हाफ होने तक उसमें जब हल्का सा गर्म होकर उसमें हनी के साथ बच्चों को दे सकते हैं दिन में 1 से 2 बार। लेमन जूस यानी नींबू का रस और हनी मिलाकर कुनकुने पानी में आप दे सकते हैं, जो गले को अच्छा लगेगा बच्चों को। आप बच्चों को कुनकुने गर्म पानी में नमक और हल्दी डालकर गार्गल करवाइए, गरारे करवाइए, और मुंह में चूसने के लिए आप उनको मिंट दे सकते हैं, लौंग दे सकते हैं, या इवन खड़ी शक्कर का भी आप प्रयोग कर सकते हैं। तो कुछ होम्योपैथिक रेमेडीज जो हम काफ़ी बार बच्चों में हेल्प करती हैं, जैसे कि हमने कुछ केसेस भी देखे, उसका नाम है इलियम सीपा, हिपारसल्फ, कैल्केरियम नाट्रोम्यूट, फॉस्फोरस, पल्सेटिला, सल्फर, हाइड्रासिस, ये सारी अलग अलग होम्योपैथिक दवाइयाँ हैं जो हम इस्तेमाल करते हैं बच्चों के केस में, और इनके साथ हमें बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। और ये सारी दवाइयाँ डिपेंड करती है बच्चों के सिम्टम्स पर। अच्छा, अब आप जानना चाहेंगे कि इम्यूनिटी बूस्टर्स क्या होते हैं। जैसे कि मैंने आपको कहा था कि जैसे बच्चे अब छोटे हैं, बच्चे पहले साल या दूसरे साल या इस तरह से ऑलमोस्ट हम देखते हैं 10 साल तक के बच्चों को हम लोग बच्चे कहते हैं, 10 से 12 साल के। तो इम्यूनिटी बूस्टर्स का मतलब क्या होता है एंड व्हाट इज द रूल ऑफ होम्योपैथिक मेडिसिन। होम्योपैथी जैसे आप सभी जानते हैं इट इज़ अ होलिस्टिक साइंस, और हम जब होम्योपैथिक मेडिसिन का चयन करते हैं तो वो बेस होता है इंडिविजुअलाइजेशन पे। मतलब कि हर एक बच्चा एक अपना अलग इंडिविजुअल होता है, उसको कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, बच्चों की कॉन्स्टिट्यूशन कैसी है, उनको क्या सर्दी खांसी की टेंडेंसी है बार बार, तो उनका टेम्परामेंट कैसा है, जैसे वो बहुत जल्दी गुस्से हो जाते हैं या आसानी से उनको सर्दी खांसी पकड़ती है, या फिर गर्मी की तासीर है या ठंडी की तासीर है। आप ये भी देखते हैं कि फैमिली हिस्ट्री में किसी को अस्थमा है या किसी को कोई और तकलीफ है, दमा जैसे मैंने आपको कहा था, इस तरह से टेंडेंसीज होती है। तो उनके बेसिस पे भी हर एक बच्चा अपनी एक अलग सॉइल के साथ आता है। फैमिली हिस्ट्री में, पास्ट हिस्ट्री में भी देखते हैं कि बच्चों को वैक्सीन की वजह से कभी तकलीफ हो गई, या फिर उनका चलना बोलना लेट है, जल्दी है, किस तरह से उन्होंने अलग अलग कंडीशंस को, ठंडी गर्मी बारिश, जो सीजन्स आते हैं उनके साथ कैसे रिएक्ट करते हैं, उनका स्वभाव कैसा है। जैसे कोई आप ये भी देखेंगे, ये बहुत कि भैया आपके घर में 2 बच्चे हैं लेकिन आप देखेंगे दोनों ही अलग अलग हैं। किसी को गर्मी पसंद है, किसी को ठंडी पसंद है, किसी को खाने में अलग पसंद है, खट्टा तीखा पसंद है, तो किसी को मीठा पसंद है। तो इस तरह से आप देखते हैं कि बच्चे अलग अलग तरह से रिएक्ट करते हैं और रिस्पॉन्ड करते हैं। तो इस तरह से आप देखेंगे कि हर बच्चा एक अलग होता है, एक इंडिविजुअलाइजेशन होता है, उसके माइंड और बॉडी अलग अलग तरह से एक ही कंडीशंस में रिएक्ट करती है। तो हम होम्योपैथिक दवाइयाँ उसी बेसिस पे जब सिलेक्ट करते हैं तो उसको हम इम्यूनिटी बूस्टर्स का नाम देते हैं, जो बच्चों की इम्यूनिटी बूस्ट करती हैं, उन्हें बार बार बीमार पड़ने से बचाती हैं, उनको एलर्जी से, सर्दी खांसी से, और फर्दर उनको आगे, जैसे मैंने और कहा था आपको कि अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन होने से जब बचाती हैं तो लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट भी बच जाता है। काफ़ी टाइम आपने देखा होगा कि फैमिलीज में अस्थमा, तो बाल अस्थमा के साथ भी बच्चे पैदा होते हैं। तो जब होम्योपैथिक ट्रीटमेंट दी जाती है तो वो इससे बहुत अच्छे से रिस्पॉन्ड करते हैं। एंड देन अगर आप बच्चों में ही वो चीज़ें, बच्चे ही अगर ठीक हो गए तो दे बिकम अ वेरी, आगे उनको पढ़ना लिखना आसान हो जाता है, उनकी हेल्थ बनी रहती है, एंड दे परफॉर्म वेल इन स्पोर्ट्स, इन स्टडीज एंड इन ऑल द फेसेट्स ऑफ द लाइफ। सो थैंक यू आपको सबका। ये जो इन्फॉर्मेशन मैंने दी है ये सिर्फ पब्लिक यूज़ के लिए है, द पर्पस सबका है कि आपको अवेयरनेस दी जाए।
एंड हियर हमने कोई पर्सनल आइडेंटिटीज किसी की डिस्क्लोज नहीं की। एंड वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ऑल ऑफ यू इसकी मेडिसिन जो भी आप लेंगे, चाहे वो होम्योपैथिक मेडिसिन, आप डॉक्टर की सलाह से ही ली जाए। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका। मैं चाहूँगी कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट्स दें। आपका कोई भी प्रश्न हो रिलेटेड टू फीवर, रिलेटेड टू कोल्ड एंड कॉफ, जो आपके मन में उठते हैं होम्योपैथी के बारे में, या आप जब बच्चों को के साथ ये सब बच्चों के साथ डील करते समय आपको कोई भी प्रश्न हो रहा हो, वो आप कमेंट सेक्शन में नीचे डाल सकते हैं। मैं डेफिनेटली आप सबको इसका जवाब दूंगी। और आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने मेरे साथ आप जुड़े रहे। तो फिर से मैं आऊँगी आपके पास, फिर से नेक्स्ट आई कम बैक ऑन सैटरडेज विद अ न्यू टॉपिक ऑन होम्योपैथी एंड चिल्ड्रन सीरीज के बारे में, जिसमें हम अगली बार बात करेंगे GIT यानी कि गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल, यानी कि बच्चों के पेट से संबंधित होम्योपैथिक दवाइयाँ, कारण एंड मच मोर। So please join me, subscribe me, and be thank you for everything.